बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका अपना ही दोस्त अब्दुल रहीम। आपको वेलकम करता हूं अपने ही यूट्यूब चैनल अब्दुल रहीम ट्रैक्टर्स में। मैं उम्मीद करता हूं कि आप मेरे सब अल्लाह के करम और फजल से खैर खैरियत से होंगे और बिल्कुल ही तंदुरुस्त होंगे। आज आप भाइयों की खिदमत में एक MF 135 ट्रैक्टर लेकर हाजिर हुआ हूँ। आपको इस ट्रैक्टर की मुकम्मल इन्फॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। इस ट्रैक्टर की लोकेशन, डिमांड, मॉडल और इस ट्रैक्टर के मालिक का नंबर भी आगे स्क्रीन पर शो करवाने वाला हूँ। इसलिए मैं आप भाइयों को गुजारिश करता हूँ कि आपने वीडियो कंप्लीट देखनी है, वीडियो को कहीं पर भी स्किप नहीं करना और वीडियो को आगे पीछे करके नहीं देखना। आप वीडियो कंप्लीट देखें। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इसी वीडियो में मुकम्मल ही समझ में आ जाएगा, आप बआसानी ट्रैक्टर परचेज़ कर सकते हैं। और एक बात बताता चलो, इस ट्रैक्टर जो प्राइस रखी गई है बिल्कुल ही कम प्राइस रखी गई है, इतने ही कम प्राइस रखी गई है जो आप अपने जहन में सोच भी नहीं सकते। उससे पहले आप हमारे YouTube चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल के आइकन को ऑल पे दबा दें ताकि मेरे हर नई पार्सल वाली वीडियो बर वक्त आप भाइयों तक पहुँचती रहे। बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की तरफ। आप भाइयों को इस ट्रैक्टर के फ्रंट वाले टायर दिखाता चलूँ। आप देख सकते हैं फ्रंट वाले टायर आप दोस्तों के सामने हैं, आप उनका अच्छी तरह से रिव्यू कर सकते हैं। बात करें तो इस ट्रैक्टर के बैक टायरों की, आप देख सकते हैं बैक टायर आप भाइयों के सामने हैं, आप उनका भी अच्छी तरह से रिव्यू कर सकते हैं। आप दोस्तों को एक बात बताना मैं ज़रूरी समझता हूँ, अगर आपको कोई भी गाड़ी चाहिए होती हो वो हमें कमेंट सेक्शन में बता दिया करें ताकि मैं आप दोस्तों के लिए वो गाड़ी जल्द जल्द लेकर हाजिर हो सकूँ। आप भाइयों को इस ट्रैक्टर के बैक हिस्से का रिव्यू कराता चलूँ। आप देख सकते हैं बैक हिस्सा आप दोस्तों के सामने है, बिल्कुल ही साफ़ सुथरा है। अगर बात करें तो इस ट्रैक्टर के इंजन की, आप देख सकते हैं इंजन आप भाइयों के सामने है, बिल्कुल ही साफ़ सुथरा। इस ट्रैक्टर के ओनर कहने के मुताबिक इंजन में मैकेनिकल काम बिल्कुल भी नहीं है, इंजन मैकेनिकल फुल टाइट है, कहीं से भी यह ट्रैक्टर टूटा वगैरह नहीं है, मुकम्मली ओके का ओके ट्रैक्टर है। आप दोस्तों को इस ट्रैक्टर के गियर बक्स का रिव्यू करता चलूँ। आप देख सकते हैं गियर बक्स आप दोस्तों के सामने है, बिल्कुल ही साफ़ सुथरा और गियर बक्स ईजी है। बात करें उस ट्रैक्टर के डॉक्यूमेंट्स के, इस ट्रैक्टर के डॉक्यूमेंट्स क्लियर है, नंबर लगा हुआ है। एक और बात बता चलूँ आप दोस्तों को, इस ट्रैक्टर का हुक भी लगा हुआ है, हुक भी साथ में ही मिलेगा जो आपको देखने में नज़र आ रहा है। अब भाइयों को इस ट्रैक्टर का मॉडल बता चलूँ। इस ट्रैक्टर का मॉडल है 1976। रही बात तो लोकेशन की, इस ट्रैक्टर की लोकेशन है गुजरात। यह ट्रैक्टर गुजरात में मौजूद है, वहीं से बआसानी परचेज़ कर सकते हैं। अगर बात करें तो इस ट्रैक्टर की डिमांड की, इस ट्रैक्टर की डिमांड है 5,10,000। इस ट्रैक्टर के ओनर कहने के मुताबिक मौके पर कमी पेशी हो सकती है। मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन थी आप भाई तक पहुँचा दी। आगे की इन्फॉर्मेशन हासिल करने के लिए इस ट्रैक्टर के मालिक से रब्ता करें। ये जो स्क्रीन पे नंबर शो हो रहा है ये इस ट्रैक्टर के मालिक का नंबर है। अब भी उठाकर आगे की इन्फॉर्मेशन हासिल करें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फिलहाल इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। अपने ही दोस्त अब्दुल रहीम को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।